अस्सलाम वालेकुम, आदाब, नमस्ते। TZAG न्यूज़ में आप सबका खैर मकदम है। हज़रत राजे बाग सवार दरगाह के पास टायर की दुकान में भयानक आग लगने से पूरी दुकान जलकर खाकस्तर हो गई। आग इतनी भयानक थी कि फायर ब्रिगेड को बुलाकर इस आग पर काबू पा लिया गया, लेकिन दुकान मालिक का काफ़ी नुकसान हुआ है। आप देख सकते हैं आग का ये नज़ारा। कैसे लगे यार ये? पता नहीं है। हाँ? पता नहीं, अभी तो आए ना। पीछे से हटो, पीछे से हटो। पीछे से